मैंने कर लिया। मैंने पूरे 5 चक्कर लगा लिया और मुझे मीठा फल मिल गया। शीशु चिड़िया मजे मजे से मीठा फल खाता है। चिड़िया और कबूतरी भी वहाँ आ जाते हैं। शीशु, मीठा फल कहाँ से मिल गया है सुबह सुबह ही? ऐसे ही नहीं मिलता। मैंने 5 चक्कर लगाया है जंगल के, फिर कहीं जाकर मुझे ये मीठा फल मिला है। ऐसा कहते हुए शीशु वहाँ से चला जाता है।